दोस्तों, आप लोगों ने कई प्रकार के स्काई शॉट को जलाया ही होगा। क्या होगा अगर हम इस दमदार से केजीएफ लेवल वाले स्काई शॉट को चलाएं तो कितना ज्यादा मजा आएगा और कितना बड़ा धमाका होगा। चलिए देखते हैं। आइए अब बिना किसी बकवास के इस रॉकी भाई के लेवल का स्काई शॉट को जलाते हैं। लेकिन उससे पहले यार सब्सक्राइब कर दो यार। आप नहीं चाहते कि आपका देसी भाई भी आगे बढ़े? हाँ भाई, मानते हो ना? तो आप सब्सक्राइब कर देना और उस लाल कलर को बटन को दबाने के बाद उस घंटी बटन को भी दबा देना, ठीक है? जब इस पावरफुल दमदार से स्काई शॉट को जलाया तो आप देख सकते हैं वीडियो में किस तरीके का नजारा देखने को मिला है। बिल्कुल मेरे को तो केजीएफ जैसा फीलिंग आ चुका है। वैसे आपको इस वीडियो में मजा आया तो लाइक करना और कमेंट करके बताना कि आपको इस रॉकी भाई वाली स्काई शॉट कैसी